मम्मी है बीमार, करने दो आराम, ना करना परेशान मम्मी को करते आपसे प्यार। मम्मी को आराम, ना करना परेशान मम्मी। मैं भी बेटा, अब आप अपनी आंखें बंद करिए और अच्छे से सोइए। अब मैं काफी अच्छा महसूस कर रही हूँ। शुक्रिया बच्चों। तुमने अच्छा काम किया। मेरे पैर में बहुत दर्द हो रहा है। क्या करें? हम जंगल के बीचों बीच है, एम्बुलेंस यहाँ तक नहीं आ पाएगी। देखो किकी, वहाँ पर ट्रेन की पटरियाँ हैं। हम ट्रेन रेस्क्यू टीम को बुला सकते हैं, वो जरूर हमारी मदद करेंगे। मैं हूँ म्यू म्यू, किकी को चोट लगी है, हमारी मदद करो। समझ गया, हम अभी पहुंचते हैं वहाँ पर। चू बजाओ सायरन में, मैं हूँ स्पीड ट्रेन, रेस्क्यू टीम तैयार है। अब मैं चलूं अपनी टीम के, मैं हूँ स्पीड ट्रेन। चलो चले, हम हैं ट्रेन इस बच्चे की पलक नहीं झपक रही है टीवी देखते हुए। लगातार टीवी देख रहा है। सबसे तेज मैं हूँ हाई स्पीड ट्रेन। चलो चले, चलो हवा सा न डर जरा सा, मैं हूँ हाई स्पीड ट्रेन। बोलो फोन उठो। ओहो नचू नचू, इतना मजा आया। ओहो इलू नचू नचू। ट्रेन रेस्क्यू टीम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये तो हमारा काम है। वो बंद करो। ट्रेन रेस्क्यू टीम निडर और ताकतवर।